अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप। मैं हूं फ़ारूक और आप देख रहे हैं फ़ारूक मौलाना ऑफिशियल। आज जो वीडियो आपके साथ शेयर करने लगा हूं, ख़ासकर इलेक्ट्रिशियन और इलेक्ट्रॉनिक्स और मोबाइल रिपेयर करने वालों के लिए है, क्योंकि ये एक बहुत ज़्यादा मसला है कि आपके हीट गन का जो एलिमेंट है वो बहुत जल्दी ख़राब हो जाता है। और दूसरे नंबर पे आपको बार बार हीट गन का एलिमेंट चेंज करने की वजह से काफ़ी सारे चार्जेस और काम में रुकावट होती है। तो उन कारीगर दोस्तों के लिए आज मैं एक जुगाड़ लगाने लगा हूँ। इंशाल्लाह इस वीडियो से हमारे जो भाई मोबाइल रिपेयरिंग का काम करते हैं उनके लिए काफ़ी सारा फ़ायदा होगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में दिए हुए घंटी के निशान को भी दबाएं, और अगर वीडियो अच्छी लगे तो कमेंट्स ज़रूर किया करें। ये मेरे पास एक एलिमेंट है काविया, तकरीबन 60 वोल्ट के वाट के करीब इसका एलिमेंट है। तो आज इसको उतार के हम इस हीट गन के एलिमेंट के अंदर लगाएंगे। और ये हीट गन आप देख सकते हैं, इसका एलिमेंट जो है वो बार बार ख़राब होता है। तो जिसकी वजह से ये देखें, इसका एलिमेंट बार बार ख़राब होता है, जिसकी वजह से काफ़ी सारा काम में रुकावट होती है। तो इसीलिए आज मैंने ये एक जुगाड़ लगाया है। सबसे पहले हम इसको खोल लेते हैं, इसके बाद हम काविया के अंदर जो एलिमेंट है वो उसको बाहर निकालते हैं और चेक करते हैं कि उसकी हीट कितनी है। ये इस काविया के अंदर एलिमेंट निकला है। वीडियो बनाने का मकसद ये है कि काफ़ी सारे दोस्त इस हीट गन के एलिमेंट को मुरम्मत करना बहुत ज़्यादा मुश्किल समझते हैं, हालांकि ये बहुत ही आसान है। अगर आपके पास इस तरह के एक या दो एलिमेंट हो, अगर आपके पास ये 60 वाट का नहीं है तो आप ये 35 वाट वाले इसके अंदर ये देखें, बूट वाले जो एलिमेंट होते हैं आम रूटीन में हर कारीगर मोबाइल रिपेयर करने वाले के पास पड़े होते हैं। आप इसके अंदर ये दो डाल सकते हैं। ये मैं भी इसके अंदर दो लगाता हूँ, क्योंकि इनके अंदर जो पैदारी होती है वो इस एलिमेंट से बहुत ज़्यादा होती है, तो इस वजह से, और ये सस्ता भी पड़ता है। मैं इसके अंदर इसको फीड करता हूँ। जी दोस्तों, अब ये इसका कनेक्शन हो चुका है। ये दोनों एलिमेंट इसके अंदर मैंने लगाई हैं और ये अलग अलग इन पे स्लिप लगाई है, और ये इसका मुकम्मल कनेक्शन हो चुका है। अगर किसी दोस्त को इस सेटिंग के बारे में पता ना चले तो कमेंट करके ज़रूर पूछ सकते हैं। दोस्तों, अब ये फिट हो चुकी है और अब इसको हम चेक करके देखते हैं। ये देखें, ब्लिंक आ रही है, यहाँ पे थोड़ी सी हीट। ये थोड़ी सी गर्म होने में वक्त लेती है, जिस तरह काविया लेती है। जी दोस्तों, अब ये चेक करने का टाइम हो चुका है।